नमस्कार दोस्तों। जिन लोगों को भाई खांसी है, खांसते खांसते बलगम बहुत ज़्यादा निकल जाता है, नाकों में को भी, आँख मुँह में को भी, भाई बड़े परेशान है खांसते खांसते, कफ जमा हुआ है छाती में, उन लोगों के लिए भाई आपको करना क्या है, या तो भाई नोट कर लीजिए या वीडियो सेव कर लीजिए। आपको करना क्या है, पंसारी की दुकान पे जाना है। पंसारी की दुकान पे जाने के बाद आपको 10 ग्राम जायफल का पाउडर लेना है और 10 ग्राम दालचीनी का पाउडर लेना है। ये लाके घर पे 1 गिलास पानी लेना है। तो 1 गिलास पानी लेना है, उसमें पकाना है, चूल्हे पे रख देना है और उसमें से आधा आधा चम्मच दोनों पाउडर डाल देने हैं। और फिर 4 अमरूद के पत्ते लेने हैं, वे भी बारीक काट के उसमें डाल देने हैं। और डालने के बाद उसे पकाइए। जब आधा गिलास रह जाए तो भाई उसे छान के पी लीजिए। तो 15 दिन में आपकी जो खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी और जो कफ जमा हुआ है छाती में, बलगम आता है, वो भी ठीक हो जाएगा। इसमें भाई घी चिकनाई बंद है, ये नहीं खाना आपको। भाई वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए। धन्यवाद।